हाउस द जोश। हाई सर। नहीं, बिल्कुल नहीं। इस बार जोश मिसगाइडेड है। जंतर मंतर से लेकर के जेर अल्फा की डिमांड जायज तो है, लेकिन मिसगाइड है। अभिजीत दीप के, मिशु मंडल जैसे जोशीले युवा इंस्टाग्राम पर पॉपुलर हैं, जो खुद को जेनजी कहते हैं। सिस्टम को सुधारने के लिए फायरी स्पीच बोलते हैं, लेकिन यहीं पर एक धोखा हो जाता है, क्योंकि समस्या पेपर लीक और स्कूलों में संसाधन की तो बिल्कुल नहीं है। समस्या कहीं और है। नमस्ते, रील वाली कहानी में आज का एपिसोड मिसगाइडेड जोश पर। हमारे देश का एजुकेशन सिस्टम बेसिकली आम जनता का खून चूस लिखने बना हुआ था। इस एजुकेशन सिस्टम को बनाने के लिए अंग्रेजों ने खूब चर्चा की थी। फिर 1830 में थॉमस बेबिंगटन मैकॉले ने ऐसे स्कूल और सिलेबस की सिफारिश की जो अंग्रेजी शासन के हित में सोचने वाले नेटिव इंडियन पैदा करते थे। इससे पहले हम मदरसों में पढ़ते थे, पंडित संस्कृत विद्यालयों में पढ़ते थे, लेकिन अंग्रेजों ने मॉडर्न और साइंटिफिक एजुकेशन के नाम पर अंग्रेजी सरकार के सिस्टम को चलाने वाले अधिकारी और कर्मचारी बनाने की मशीन स्कूलों को बनाई। अभिजीत दीप के, मिशु मंडल जैसे हजारों युवा इसी सिस्टम की देन है। जोशीले हैं, गुस्सा है, अन्याय दिखता है, कैमरा ऑन करते हैं, 2 मिनट का भाषण देते हैं, वायरल हो जाते हैं। लेकिन उनसे पूछो समस्या की जड़ क्या है, तो वह कहेंगे सरकार और सरकारी अधिकारी। क्यों? क्योंकि जिस स्कूल कॉलेज में ये पढ़े हैं, वहां यही पढ़ाया गया है कि आपको नौकरी करनी है, सरकार बहादुर की नीतियों को लागू करना है। इसलिए युवा को लगता है कि समस्या एक अफसर है और एक नेता है, एक वीडियो है। उसे ये नहीं दिखता कि समस्या उस सोच में है जो 12 सालों तक स्कूलों में ठूस दी गई है। उसी स्कूल का लड़का सरकार की नौकरी में आता है और वही करता है जो उसे पढ़ाया गया है। वही बच्चा टीचर बनता है, एजुकेशन डिपार्टमेंट में डायरेक्टर बनता है, वही मंत्री बनता है, वही इस सिस्टम के खिलाफ भी लड़ता है। लेकिन उसे सिस्टम से लड़ने का टूल नहीं दिया गया। उसे टूल दिया गया फेसबुक, इंस्टाग्राम और गुस्सा। अभिजीत दीप के, मिशु मंडल जैसे युवाओं का जोश बेकार नहीं जाना चाहिए, लेकिन उससे पहले इस शिक्षा से मुक्त होना होगा जो हमें गुलाम बनाती है। वरना हम हर साल लाखों डिग्री वाले गुलाम पैदा करते रहेंगे, जो सिस्टम को कोसेंगे भी और उसी सिस्टम के पहिए भी बनते रहेंगे। इसलिए बच कर रहिए सोशल मीडिया के लोड से। मिलते हैं अगले एपिसोड में।